Good morning, student. So today we are going to study a new chapter, that is new chapter of the biology subject, that is the 13th chapter, organism and population. That organism and population, as per the new syllabus, no subtopic is deleted from this topic. Okay, so whole topic is for the study, and this topic consists of 4 marks with option, and without option is the 3 marks. Okay, so 3 marks is compulsory marks on this chapter, that is the organisms and population. So let us see. So before to start this chapter, we have to know the ecology. What is the ecology? It is the branch of biology which deals with the interaction and relationship between the living organism and surrounding. Means living organism kahan pe rehta hai? Within that surrounding, and that surrounding which consists of abiotic and biotic factors. Okay, so living organisms are relationship between these living organisms and abiotic and biotic factors. How that living organisms adjust within that abiotic and biotic factors, all these things are including the ecology. Okay, as we know that each and every living organisms are made up of cells. Okay, so the cell is the structural and functional unit of life, and that cells, group of cells, it is called as the tissue. Number of tissues combined together to form an organ, and number of organs combined together to form organ system. And when that organ system, two or more organ system to form a body, and that body is which is called as the organism. So our topic is organism and organisms and population. So here organism means which consists of number of organ system within that body, and that body is called as the organism. So from these organisms to the cell, which is called as the lower level of organization. Lower level of organization. Which is the higher level of organization? See here. When the organism, it may be the plant or the animals. So these organisms are combined together, or group of organisms which form a population. Okay, so this population, different types of population of different species, which is called as the community. A number of communities are combined together to form a ecology. In that ecology, there are the different animals or plant which are live in a specific area or a specific environment, which is called as the biomes. And all the biomes, that is the desert, grassland, terrestrial, are combinedly together called as the biosphere. So from lower level of organization, that is the cell, to the higher level of organization, that is the biosphere. So from this biosphere to the organisms, it is called as the higher level of organization. Okay, so lower level of organization, cell to the organisms, and higher level of organization is organisms to the biosphere. Okay, but our chapter is organisms and population. So let us study about these two things, that is the population and organisms. But these two things are including higher level of organization. So within these two things, we have also studied these things also. That is the communities, ecosystem, biomes, and the biospheres. Okay. So let us start. Organisms and environment. So, ecology deals with interaction among different organisms. As we told that different ecology mein ya phir environment mein different organisms rehte. Okay, and wo ek dusre se interact hote. Jaise ki environment mein abiotic, biotic factors hai, wo ki jo living organism pe affect kar sakte hain. Or that living organism are survive within that environment. Okay. Next is the organisms get adapted to their environment for
फॉर देयर सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन। बराबर है कि हर एक एनिमल को एनवायरनमेंट में जो भी फैक्टर्स है, मे बी द अबायोटिक और बायोटिक, उनको फेस करना पड़ता है, ओके, टॉलरेट करना पड़ता है। वाई? फॉर द सर्वाइवल एंड देन रिप्रोड्यूस, और उनकी जो नंबर्स है वो बढ़ाने पड़ते हैं। नेक्स्ट इज द चेंज। एनवायरनमेंट में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, वो चेंजेस भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को, एनिमल्स को, प्लांट को टॉलरेट करना है फॉर सर्वाइवल। एंड ऑलवेज जो चेंजेस एनवायरनमेंट में होते वो फेवरेबल हो ऐसा नहीं, फेवरेबल यानी कि जो उनको सुटेबल हो ऐसे एनवायरनमेंट नहीं रहते, कभी कभी वो हार्श हो जाते हैं, कभी कभी बहुत एक्सट्रीम कंडीशन आती है। सो एक्सट्रीम कंडीशन में भी वो एनिमल या वो प्लांट खुद को कैसे सर्वाइव करता है वो डिपेंड है, ओके। सो दीज आर ऑल थिंग्स आर इंक्लूडिंग ऑर्गेनिजम्स एंड एनवायरनमेंट। सो एनवायरनमेंट में ऐसे कौन से फैक्टर्स है, वो फैक्टर्स लिविंग ऑर्गेनिज्म पे कैसे इफेक्ट करते हैं, लेट अस सी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी द एनवायरमेंटल फैक्टर। विच आर द एनवायरमेंटल फैक्टर? हियर इज द टू एनवायरमेंटल फैक्टर, बायोटिक कंपोनेंट और द फैक्टर एंड अबायोटिक कंपोनेंट और द फैक्टर। सो सी हियर, बायोटिक कंपोनेंट में इंक्लूड्स है प्रेडेशन, पैथोजेंस, पैरासाइटिज्म, कॉम्पिटिशन। सो सी हियर, नंबर ऑफ प्लांट, एनिमल, बैक्टीरिया, फंगस आर इंक्लूड इन दिस बायोटिक फैक्टर, विच आर वेरी इंपॉर्टेंट और विच आर अफेक्ट टू द लिविंग ऑर्गेनिजम्स। नेक्स्ट इज द एबायोटिक फैक्टर और एबायोटिक कंपोनेंट, विच कंसिस्ट ऑफ टेम्परेचर, वाटर, लाइट एंड सन। दीज थिंग्स और दिस फैक्टर आर ऑल्सो अफेक्ट टू द लिविंग ऑर्गेनिज्म। ये फैक्टर थोड़े भी उनका टेम्परेचर या फिर थोड़े भी उनके कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गए या लोअर हो गए, फिर भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को एडजस्ट करना पड़ता है, टॉलरेट करना पड़ता है, ओके। सो हाउ दैट लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर एडजस्ट विद इन दैट अबायोटिक फैक्टर एंड द बायोटिक फैक्टर, ओके। सो लेट अस सी और स्टार्ट फ्रॉम द एबायोटिक फैक्टर। सो हियर इज द एबायोटिक फैक्टर और द कंपोनेंट। व्हाट इज द एबायोटिक एंड फैक्टर एंड कंपोनेंट? सो इन बायोलॉजी एंड द इकोलॉजी, एबायोटिक फैक्टर और कंपोनेंट्स आर नॉन लिविंग केमिकल एंड फिजिकल पार्ट ऑफ द एनवायरनमेंट। एक याद रखिए कि एबायोटिक मीन्स नॉन लिविंग, नॉन लिविंग मीन्स उसमें स्पेसिफिक है कि केमिकल्स एंड फिजिकल पार्ट ऑफ द एनवायरनमेंट। फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ अ नॉन लिविंग, विच केमिकल एंड फिजिकल पार्ट ऑफ एनवायरनमेंट विच अफेक्ट द लिविंग ऑर्गेनिज्म, कि उनका इफेक्ट लिविंग ऑर्गेनिज्म पे होता है। एट दैट टाइम हाउ दैट लिविंग ऑर्गेनिज्म टॉलरेट और एडजस्ट विद इन दैट नॉन लिविंग थिंग्स, कैसे एडजस्ट कर सकते हैं वो हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। सो सम ऑफ द मेजर अबायोटिक फैक्टर्स दैट इंटरैक्ट विद द ऑर्गेनिजम्स आर फर्स्ट है टेम्परेचर। सो लेट अस सी हाउ दैट टेम्परेचर वर्क ऑन अवर लिविंग थिंग्स और लिविंग ऑर्गेनिज्म। लिविंग ऑर्गेनिज्म पे टेम्परेचर का क्या असर होता है और कौन से एनिमल्स है जो कि हाई टेम्परेचर में रहते हैं या फिर लो टेम्परेचर में रहते हैं, हाउ दे एडजस्ट विद इन दैट टेम्परेचर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। नेक्स्ट इट अफेक्ट द लिविंग ऑर्गेनिज्म इन वेरियस वे। इन विच वेज? सो फर्स्ट इज ऑप्टिमम टेम्परेचर ऑफ एंजाइमेटिक टेम्परेचर। इसका मतलब कि ईच एंड एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म कंसिस्ट ऑफ सेल्स, उनकी बॉडी सेल्स से फॉर्म होती है। सेल्स में केमिकल रिएक्शंस होते रहते, जैसे कि मेटाबॉलिक रिएक्शंस। ईच एंड एवरी मेटाबॉलिक रिएक्शन कंसिस्ट ऑफ एंजाइम्स। हर एक रिएक्शन होने के लिए एक एंजाइम्स इंपॉर्टेंट है, विदाउट दैट एंजाइम द रिएक्शन कैन नॉट कम्प्लीट। सो जो एंजाइम्स है वो वर्क होती है और यूज होती है कब? स्पेसिफिक टेम्परेचर। एक स्पेसिफिक टेम्परेचर हो तभी वो एंजाइम वहाँ पे एक्ट होता है, वो रिएक्शन होती है, रिएक्शन होने के बाद वहाँ पे एनर्जी फॉर्म होती है और दैट लिविंग ऑर्गेनिज्म मे बी द प्लांट और एनिमल सर्वाइव होता है। मीन्स टेम्परेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर टेम्परेचर एंजाइम को एक्टिव नहीं करेगा तो मेटाबॉलिक रेट होगा ही नहीं, मेटाबॉलिक रेट नहीं हुआ तो लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव ही नहीं हो सकते, ओके। सो टेम्परेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सर्वाइव द लिविंग ऑर्गेनिजम्स। यहाँ पे बोला है कि ऑल ऑर्गेनिजम्स रिक्वायर ऑप्टिमम टेम्परेचर। मैंने बोला कि डिफरेंट टेम्परेचर लेवल डिफरेंट एंजाइम का होता है,
वहाँ पे वो एक्टिव होता है. सो ऑप्टिमम टेम्परेचर फॉर देयर मेटाबॉलिज्म एंड अदर बॉडी फंक्शंस. नेक्स्ट है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर फाउंड इन सब जीरो लेवल. सब जीरो लेवल्स मीन्स वेरी लो टेम्परेचर लाइक अ पोलर रीजन एंड टू द 50 डिग्री सेल्सियस दैट इज द डेजर्ट रीजन जहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है नियर अबाउट 50 डिग्री सेल्सियस. सो कुछ एनिमल्स सम एनिमल्स आर सर्वा इन सब जीरो लेवल्स एंड सम एनिमल्स आर सर्वा इन 50 डिग्री सेल्सियस ऑल्सो. एंड वन मोर थिंग, सम ऑफ द एनिमल्स आर ऑल्सो सर्वाइव इन द 100 डिग्री सेल्सियस मीन्स हॉट वाटर. अगर बॉयल वाटर लिया आपने तो वो 100 डिग्री सेल्सियस होता है, वहाँ पर भी लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव होते हैं. फॉर एग्जाम्पल बैक्टीरिया. सो ये इज द बैक्टीरिया हु आर सर्वाइव और द बैक्टीरिया इट इज़ अ लिविंग ऑर्गेनिज्म विच इज सर्वाइव इन अ हॉट वाटर. मीन्स डिपेंडिंग अपॉन देयर एबिलिटी कि कौन सा एनिमल कितना टेम्परेचर टॉलरेट कर सकता है. जितना वो टेम्परेचर टॉलरेट करेगा उतना वो वहाँ पे सर्वाइव हो सकता है, जिंदा रह सकता है. ओके, जितना वो टॉलरेट करेगा उतना वो वहाँ पे सर्वाइव हो सकता है. सो हमने बोला अभी कि कुछ एनिमल्स हाई टेम्परेचर पे या लो टेम्परेचर पे सर्वाइव हो सकते या टॉलरेट कर सकते. क्यों? सो दे हैविंग द स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन वर्क एट हाई टेम्परेचर. उनके बॉडी में कुछ स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन्स होता है कि जो हाई टेम्परेचर होने पे उनको हेल्प करता है या फिर लो टेम्परेचर होने पे उनको हेल्प करता है. उसमें से एक प्रोटीन है उसे बोलते हैं कि एंटी फ्रीज प्रोटीन विच इज़ हेल्प टू सर्वाइव इन अ क्रिटिकल कंडीशन ऑफ दैट टेम्परेचर. ओके, सो ऑन द बेसिस ऑफ दैट टेम्परेचर दे आर डिवाइडेड इंटू टू डिफरेंट टाइप्स लाइक अ यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म. व्हाट इज द यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म? सो यूरीथर्मल ऑर्गेनिजम्स आर द एनिमल्स और द ऑर्गेनिज्म विच कैन टॉलरेट लार्ज स्केल ऑफ वेरिएशन. टेम्परेचर का फ्लक्चुएशन हुआ, थोड़ा नहीं थोड़ा ज़्यादा भी हुआ तो भी वो टॉलरेट कर सकते हैं. ऐसे एनिमल्स आर इंक्लूड्स इन द यूरीथर्मल ऑर्गेनिजम्स. फॉर एग्जाम्पल्स यहाँ पर है गोट, ह्यूमन, कैट, डॉग, टाइगर, काऊ, शीप और मंकी. दीज आर द डिफरेंट एग्जाम्पल्स ऑफ यूरीथर्मल ऑर्गेनिज्म. सो यहाँ पे आपको सिर्फ ये याद रखना है, यूरीथर्मल मीन्स द ऑर्गेनिज्म कैन टॉलरेट लार्ज स्केल ऑफ वेरिएशन. ओके, सो ये आपको याद रखना है कि यूरीथर्मल में लार्ज स्केल ऑफ वेरिएशन इज इम्पॉर्टेंट. लार्ज स्केल ऑफ वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर और दे कैन सर्वाइव और एबल टू सर्वाइव इन अ वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर. यूरीथर्मल वाइड रेंज, यूरीथर्मल टॉलरेट लार्ज स्केल ऑफ वेरिएशन. ओके, चलो नेक्स्ट देखेंगे स्टीनोथर्मल वेरिएशन. सो स्टीनोथर्मल ऑर्गेनिजम्स में क्या होता है? द ऑर्गेनिज्म विच कैन ओनली सर्वाइव इन अ लिमिटेड टेम्परेचर रेंज. थोड़ा सा रेंज टेम्परेचर में हो गया तो वो सर्वाइव कर सकते, लेकिन उससे ज़्यादा हुआ तो दे कैन डाई. ओके, सो वो सर्वाइव नहीं कर सकते वहाँ पे. सो ऐसे कौन से एनिमल्स है कि दे कैन सर्वाइव ओनली इन अ लिमिटेड टेम्परेचर रेंज और टॉलरेट ओनली अ स्मॉल रेंज ऑफ टेम्परेचर. सो मोस्ट ऑफ द मरीन एंड सॉइल ऑर्गेनिजम्स आर स्टीनोथर्मल एंड दे आर डिपेंड अपॉन द वेरियस स्पीसीज. मीन्स अगर यहाँ पे मैंने फोटो दिया है, कौन सा दिया है? स्नेक का. सो ऑल स्नेक्स आर नॉट स्टीनोथर्मल. सम स्पीसीज ऑफ द रेप्टाइल्स आर स्टीनोथर्मल. ओके, सील इज स्टीनोथर्मल, देन पेगवीन, देन क्रोकोडाइल, देन ऑर्चिड्स, पाइथन. दीज आर द डिफरेंट स्पीसीज. सम स्पीसीज ऑफ इंसेक्ट ऑल्सो द स्टीनोथर्मल ऑर्गेनिजम्स. सो यहाँ पर आपको सिर्फ ये याद रखना है कि डिफ्रेंशिएशन क्या है इसका, कि स्टीनोथर्मल ऑर्गेनिज्म कैन टॉलरेट ओनली स्मॉल रेंज ऑफ टेम्परेचर. स्मॉल रेंज ऑफ टेम्परेचर फॉर स्टीनोथर्मल एंड यूरीथर्मल में लार्ज स्केल ऑफ टेम्परेचर. एंड देर उनके एग्जाम्पल्स यूरीथर्मल में हम आते हैं जैसे कि हम विंटर में, रेनी में, समर में खुद को प्रोटेक्ट करके या टॉलर हीट टॉलरेट करके हम सर्वाइव हो सकते हैं. ओके, सो हम हो गए यूरीथर्मल.
स्टीनोथर्मल कि जो एनिमल सर्वाइव नहीं कर सकते, थोड़ा भी फ्लक्चुएशन हो गया दे कैन नॉट सर्वाइव विद इन दैट टेम्परेचर. ओके सो दीज थिंग्स आर स्टडी इन द फर्स्ट फैक्टर ऑफ एबायोटिक दैट इज द टेम्परेचर. ओके.